हेलो जी दोस्तों, नमस्कार। क्या हालचाल सारे ठीक ठाक है? बदिया माता रानी सारे पर कृपा रखे। भगवान बोलना था सारे पर भगवान बोलना था। आज रिक्वेस्ट करना है हाथ जोड़ के कि प्लीज़ अब शांत हो जाओ। बहुत तांडव दिखा लिया आपने। विनम्र निवेदन है, आज सावन का पहला सोमवार है और हम बार बार गुजारिश कर रहे हैं भोलेनाथ से कि अब शांत हो जाएं, क्योंकि बहुत से लोगों ने अपनी जान भी जान से हाथ धो बैठे। बहुत से लोगों का बहुत कुछ चला गया इस जलजले में। पूरी उम्र जिसने कमाया होगा ये ख़त्म हो गया कुछ चंद सेकंडों में। अक्सर आपने देखा होना दोस्तों कि इंसान एक दूसरे का बैरी बन गया इस ज़मीन के पीछे। भाई भाई का नहीं रहा इस ज़मीन के पीछे। आस पड़ोस में इतने ज़्यादा झगड़े होते हैं इस ज़मीन के पीछे। केस चलते रहते हैं पूरी पूरी उम्र, एक दूसरे से बात नहीं करेंगे। लोगों को शिकायत रहती है कि तहसीलदार मिला हुआ था या फिर पटवारी मिला हुआ था, इसने मेरी ज़मीन हड़प ली, इसने मेरा इतना हिस्सा खा लिया। 5-5 फीट के पीछे या 2-2 इंच के पीछे भी लड़ाइयाँ हैं। आज देख लीजिए, अब मंगो ना इतनी परमात्मा थे कि दे मेरी 10 फुट या दे मेरी 5 फीट। आज परमात्मा हिसाब करे करा। आज कोई पटवारी नहीं, आज कोई तहसीलदार नहीं है। आज परमात्मा मार्किंग करने पे आया हुआ कि इससे आगे दायरे में मत आना। आज परमात्मा ने ट्रेलर दिखाया और इस तरह की तस्वीरें आई आज अंदर तक आंसू आए। आज बहुत ज़्यादा नुकसान हो गया पिछले 24 से 48 घंटों में। हिमाचल में और जगह भी बहुत ज़्यादा बुरा हाल है, लेकिन हिमाचल में इतना ऐसा हाल होता नहीं था। अक्सर 1-2 जगह पे ऐसे नुकसान हुए हैं, लेकिन इस बार तो हर जगह के ही ऐसे दृश्य देखने को मिले। और कहीं ना कहीं जैसे कि पिछले कल मैंने वीडियो बनाई थी और मैंने कहा था कि कहीं ना कहीं हम हैं जिम्मेदार इस चीज़ के, क्योंकि हम जा रहे हैं प्रकृति के साथ पंगे ले रहे हैं, खिलवाड़ कर रहे हैं अपनी लाइफ को इजी बनाने के लिए। ये जो सामने चट्टान एकदम से आई और ये गाड़ी वाला जो गुजरा, इसने सांसें अपनी लास्ट एंड टाइम देख लिया होगा, सांसें रुक गई होंगी इसकी, लेकिन फिर भी परमात्मा ने बोला कि ठीक है, अभी बख्श दिया। ये जो सामने आप तस्वीरें देख रहे हैं, जो वीडियो देख रहे हैं, ये हम रेलवे लाइन इंसान के द्वारा बनाई जा रही है, रेलवे लाइन अपनी इजी के लिए। और यहाँ पे भी परमात्मा ने देख लो फिर पानी को रोकने की कोशिश की, तो अब सामने रिजल्ट है। और पता नहीं ये जो हालात बिगड़ रहे हैं कितना टाइम लगेगा संभलने में। हजारों करोड़ों का नुकसान हो गया। ये जो सामने मकान गया, सिर्फ 2 से 3 सेकंड लगे इसको पानी में मिलने के लिए, लेकिन पूरी उम्र लगा दी होगी किसी ने इसको बनाने के लिए। पूरी उम्र की कमाई होगी। ये चंद सेकंडों में ये जान चली गई एक की, और कोई बचाने वाला भी नहीं था। हालात इस तरह से हो चुके हैं कि कोई चाहकर कोशिश तो कर रहे हैं, एक दूसरे की हेल्प भी कर रहे हैं, लेकिन क्या करेगा कोई। और प्रकृति प्रमाण दे रही है इस बार। स्टिंग ऑपरेशन जो किया परमात्मा ने किया कि देखो तुम सामने। अब जो लकड़ियां हैं, ये जो लाखों करोड़ों पेड़ कटे होंगे तब इतना अंबार लगा है लकड़ियों का। ये कब कटे? ये हमने काटे। किसी को फर्नीचर अच्छा चाहिए, किसी को कुछ चाहिए, लेकिन जो जंगलों के हाल हमने कर रखे हैं। और ये कोई ऐसा नहीं है कि बादल फटने से इतनी लकड़ियाँ इकट्ठी हुई हैं। ये लकड़ियाँ काटी गई हैं और इंसानों के द्वारा काटी गई हैं। ये हमने प्रकृति के साथ किया है। जंगलों के जंगल हमने जीरो कर दिए, काट काट के लगे हैं दिन रात काटने। लेकिन इस बार परमात्मा ने हमें दिखा भी दिया कि ये तुमने किया है मेरे साथ, तब ये हाल है। और ये मंदिर में परमात्मा है तो साइडों से पानी निकल रहा है। ये मंडी में ये मंदिर है। और ये पंडोर डैम की तस्वीरें, ये कंक्रीट के ऊपर से जो पानी निकल रहा है इतनी फोर्स में। ये जो मैंने बोला कि अभी भी परमात्मा कह रहे हैं हमारे से कि संभल जाओ, सुधर जाओ, नहीं तो हाल इससे बदतर होंगे। मकान की जो बात चल रही थी थोड़ी देर पहले कि पूरी उम्र लग गई होगी पैसे कमाने में और तब ये बिल्डिंग तैयार की होगी। ये सामने एक और हरी बिल्डिंग देखिए आप, ये भी चंद सेकंडों में ज़ीरो हो गई। और शायद परमात्मा ने ये फिर से मार्किंग कर दी, ऐसे मार्क लगा दिए कि इसके आगे मत आना, ये मेरी ही जगह है। थोड़ी सी जगह हम इंसान को मिलती नहीं है कि हम पहुंच जाते हैं कि ठीक है यार कोई बात नहीं, पिछले 4-5 सालों से हुआ नहीं, 10 सालों से हुआ नहीं, लेकिन परमात्मा जो लेने पे आएगा। तो फिर मैंने बोला ना कि फिर कोई पटवारी नहीं है, कोई तहसीलदार नहीं है, यहाँ पे ये मार्किंग ऊपर वाला कर रहा है। और कहीं ना कहीं हमारे से गलती हुई है, सबसे गलतियाँ हुई हैं और किसी की गलती कोई और भुगत रहा है।
आज की डेट में मतलब हिमाचल में इतने ज़्यादा बदतर हाल हुए हैं, बहुत से लोग अपना घर छोड़ चुके हैं, बहुत से लोगों के घर जा चुके हैं इस जलजले में। देखिए गाड़ियां जो हमने मतलब 5 स्टार रेटिंग 10 स्टार रेटिंग के साथ खरीदी होती है, परमात्मा के आगे कोई स्टार रेटिंग नहीं है, 0 है उनके लिए। इस टाइम पे ये गाड़ी मतलब एक खिलौना है परमात्मा के लिए, ले गए। अब करो क्लेम, किसके साथ झगड़ा करोगे? इंसान होता तो शायद इस टाइम तक गोलियां चल चुकी होती एक गाड़ी के लिए, लेकिन अब परमात्मा है ना, कुछ नहीं कर सकते। ये तस्वीरें हैं 43 बस स्टैंड की, चंडीगढ़ की, और ये तस्वीरें हैं HRTC की जो देहरादून जा रही थी बस। लोगों ने जान बचाई छत पे चढ़ के, जब डर लगा खुद को। और 45 से 50 बंदे इसमें सवार थे, सब सुरक्षित हैं, बच गए एक दूसरे की हेल्प करके। तो इसलिए मैं सबसे हाथ जोड़ के विनम्र निवेदन करता हूं कि जिसको किसी की एक दूसरे की हेल्प करने का मौका मिल रहा है, प्लीज़ हेल्प करें, एक दूसरे की जान बचाएं। इस टाइम पे कंक्रीट है, तैयार हो जाएगा, दोबारा बन जाएगा। जान रही तो सब कुछ होगा, पैसा भी कमाया जाएगा। फ़िलहाल नदियों के पास ना जाएं, बच्चों को कृपा करके घरों में ही रहने दें। और अगर कोई बात नहीं, 1-2 एब्सेंट लग भी जाएगी, कहीं आप कंपनी नहीं भी जाएंगे, कोई बात नहीं, जान है तो जहान है। बच गए तो कमाएंगे, पूरी उम्र कमाएंगे। इस टाइम पे रिस्क ना लें, क्योंकि यहाँ मतलब ये नहीं देखा जा रहा कि छोटा बच्चा या कुछ भी है, जिसकी आई है फिर वो जाएगा। जैसे कि मैं जंगलों की बात कर रहा था, अब ये देखिए ये पेड़ जो कटे होंगे किस टाइम से कटे होंगे ऊपर जंगलों में, और अभी कितनों का नुकसान हो गया। कई लोग ऐसे होंगे जिनका कसूर ही नहीं था कुछ की, लेकिन भुगतना पड़ रहा है। और ये हालात एक दिन में अभी सही नहीं होंगे। जिस तरह से ये हालात एक दिन में हुए हैं, इनको महीने लग जाएंगे अब हालात सही होने में। ये थुनाग मंडी से ये दृश्य आए थे कल, और ये आज ये अभी है, ये खरड़ है मोहाली में, यहाँ पे भी। लेकिन पहाड़ों में ज़्यादा जो कटिंग और ये प्रकृति के साथ छेड़छाड़ है, उसका रिजल्ट वैसा है। यहाँ पे पानी भरा है, फिर भी लोग थोड़े से सुरक्षित हैं। और इंसान की बात करें, फिर भी खुद को बचा रहा है। ये बेसहारा बेजुबान जानवर हैं, कहीं ना कहीं इनकी हाय भी लगी है महाराज। अब ये देख लीजिए, ये भी अपनी जान से हाथ धो रहे हैं इंसानों की वजह से, जो हमने कंक्रीट और ये सब कुछ कंस्ट्रक्शन कर रखी है। हालांकि हो सकता है कई लोगों को ये वीडियो नेगेटिव भी लगी हो कि भाई ये गलत बोल रहा है, लेकिन देख लीजिए आप सामने ये जानवर जिंदा अपनी जान से हाथ धो रहे हैं हम इंसान की वजह से। और इनकी भी कहीं ना कहीं प्राणों की जो आहुति है, उसके लिए हमें जो रिज़ल्ट है वो सज़ा हमें मिलेगी। जो जान ये इनकी जा रही है, सज़ा हमें मिलेगी, और कहीं ना कहीं मतलब किसी ना किसी रूप में मिलेगी। ये जिंदा थी ये जानवर। तो दोस्तों मतलब क्या बोलें कि इंसान की वजह से आज क्या हालात है, ये हमारी वजह से है। इस वीडियो के बारे में क्या ख्याल है? बंधे ही जिंदा मतलब जिंदा बंधे हुए थे ये, और वैसे ही ख़त्म हो गए, इनकी जान चली गई इन जानवरों की। इनको भागने का मौका भी नहीं मिला इंसान की वजह से। वीडियो के बारे में क्या ख्याल है, कमेंट ज़रूर करें।